अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। सीन्स कुछ ऐसे हैं कि आज 2021 का आखिरी दिन है और मैं आया हूँ IMS डिपार्टमेंट में, अपने डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पे ना बॉनफायर अरेंज की गई है, बॉनफायर पार्टी, मतलब लास्ट डे एंजॉय करने के लिए। तो सीन्स कुछ ऐसे हैं कि बस हम अभी अभी आ गए हैं और सारे अरेंजमेंट्स हो रहे हैं। ये जैन भी मेरे साथ है, मुझे जैन ही लेके आया, बल्कि बात ऐसी है झूठ की बोलूँ। मीन्स अभी फाइनल्स हो रहे हैं, मतलब वो बारबेक्यू लग रहा है और अभी लोग आ रहे हैं, मतलब सारे जो हैं। ये उसामा खड़ा है, ये बारबेक्यू तैयार हो रहे हैं। ये भाई बड़ी मेहनत कर रहा है भाई तैयार करने में। और ये आमिर मोटर है जो सैफ भाई के साथ थोड़ा सा कम्युनिकेट कर रहा है। ये हमारे सैफ भाई हैं, ये हमारे रिजवान साहब हैं, हमारे मार्केटिंग के एग्जीक्यूटिव फोरम के इंचार्ज। ये हमारे मुजम्मिल भाई हैं, सेट्स के इंचार्ज। ये हमारे सैफ भाई हैं पड़े, जो हमें एज ए CBC को प्रेसिडेंट के तौर पे इन्होंने छोड़ा था और टेन्योर पूरा किया था, हम ऐसे कह सकते हैं। अब्दुर्रहमान भाई इन्हें सब जानते हैं पहले से, ये मेरे व्लॉग में आ चुके हैं। मैं हूँ मोटर, हाँ ये सही हो। और एज ए ऑपरेशन मैनेजर गलती से मैं हायर हो गया हूँ यहाँ पे। और कर ये क्या रहे, यही कुछ बस, और कोई नहीं, और कोई काम नहीं है। बाकी आज हम इंजॉय सैफ भाई की गैदरिंग इंजॉय कर रहे हैं। ये बस ये जो कर रहे ये उसे रोक रहा है भाई, ये नहीं करना, ये नहीं करना। बाकी मैं सैफ भाई की गैदरिंग हम इंजॉय कर रहे हैं। भाई कहाँ पे वो है दोस्त? ये IMS का वो मिरर है जहाँ सब लोग आने से पहले यहाँ पे आते हैं, अपने बाल वगैरह देखते हैं, मतलब सेट करके। और हमारे भी यहाँ पे 3.5 साल ऐसे ही गुजरे हैं। जब आते थे पहले ऐसे सर आके पहले बाल देखते थे, उसके बाद हम क्लासेस की तरफ रवाना होते थे। ये हमारा डिपार्टमेंट, और यहाँ पे इतना खामोशी है इस साइड पे, और दूसरी साइड पे बॉनफायर हो रहा है। चलें दिखाता हूँ आपको। ये है हमारी कैंटीन, जिसकी वजह से हमारा IMS मशहूर है। कैफ़े हमारा जो बंद है अब, और ये हो रहा है बॉनफायर, बारबेक्यू तैयार हो रहा है भाई। एक और राज की बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये है भाई आमिर, इसका बहुत ख्वाहिश थी कि मेरे व्लॉग्स में ये आए, और आज इसकी ख्वाहिश पूरी होगी। आमिर भाई बताओ कैसा लग रहा है मेरे व्लॉग में? माशाल्लाह बली भाई के ब्लॉग्स बहुत ब्लॉग्स जो भी होते हैं, ये तो वही है ना, P4 पकाओ को सब्सक्राइब करें या जो भी वो एंड में फंसाता है, तो ये वही है। ये हमारे साथ आज देखें जीस्ट भी हैं, और आज हम ये हमारे गेस्ट लास्ट नाइट को एंजॉय कर रहे हैं डिपार्टमेंट में, जो कि उम्मीद है कि हमें दोबारा इंशाल्लाह कभी नहीं नसीब होगी। हाँ यार बस ठीक एज है। ए गेस्ट देखें यार, मैंने कितना बंदों की ख्वाहिशें पूरी की हैं। इसके अलावा और भी बहुत बंदे हैं जिनकी ख्वाहिश होती है कि मेरे व्लॉग में है। हाँ एक और बंदा भी आ गया यार, इसकी भी ख्वाहिश आज पूरी हो गया मेरे व्लॉग में आने की। हाँ तेरे ब्लॉग में आ गया। बड़े टाइम से मैं सो कह रहा था यार, इतना बड़ा बंदा यार हमें भी अपने साथ कर ले। फाइनली यार ये सच कह रहा हूँ, ये 2 बंदे मुझे कब से कह रहे थे कि मेरे व्लॉग में, ये अभी भी मुझे इसने कहा कि वहाँ से जा मुझे व्लॉग में लेके। ऐसा बंदा है, इसने हमारी क्लास के ऊपर व्लॉग भी बनाया, जादू। हमारी रोल नंबर 9 से आप मिले। हाय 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 हाय। यार ये स्टोरी है, ये मैं फिर कभी आपको बताऊंगा जब मैं लास्ट व्लॉग बनाऊंगा ना अपना, जब हम डिपार्टमेंट छोड़ रहे होंगे, तो उसमें मैं सारा कुछ बताऊंगा। हमने 3.5 आग जलाने की कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं ना। ओह यस, ओह भाई दैट्स ग्रेट भाई, इस बंदे को क्रेडिट भाई। जल गया, दुआ करो अब ये जलती रहे, है मुश्किल बात। तो भाई एक और बंदा मिल गया, ये भी हमारी क्लास का CR रहा है 3-4 दफा, और भाई इसकी भी ख्वाहिश पूरी हो गया मेरे ब्लॉग में आने की। ऐसी बात है, बता कट कर दे। तो फसी भाई कैसा लगा मेरे ब्लॉग में? आपके ब्लॉग में बहुत अच्छा लगा। हमारी बचपन की ख्वाहिश थी कि हम बली भाई के ब्लॉग में जाएं, और आज हमें फाइनली मौका मिल गया। मैं बहुत अच्छा बनूं, हर किसी को अपना हमारा ये पार्ट कट नहीं करेंगे। नहीं करूँगा, बिल्कुल भी नहीं करूँगा। देखें आग भी तकरीबन जल गई है, और लोग आ रहे हैं, तकरीबन आ गए हैं। ये फोटोग्राफी हो रही है, वहाँ से स्टिकर है, और बारबेक्यू बनना भी स्टार्ट हो गया आहिस्ता आहिस्ता से। भाई मेहनत कर रहे हैं। तो भाई प्यारी सी गज़ल पेश नज़र है आपके, भाई खाएंगे साथ, लाइव बारबेक्यू चल रहा है। तुम
मिले प्यार मिल गया, हम तो समझ रहे थे ये, तुम मिले प्यार मिल गया, एक तेरे दर्द के सिवा, एक तेरे दर्द के सिवा, हमको तो कुछ मिला नहीं। भाई लाइव टिक्के के साथ आतिफ का सॉन्ग लगा। मलिक छोड़ हाथ में है यार। इस हाल में बरसों जबरदस्त। मौत नाई तेरी याद क्यों आई, जबरदस्त क्लैपिंग। जुदाई 4 दिन का प्यार और मंजिल है कहाँ, मेरा ठिकाना है कहाँ, सुबह तक तुझसे बिछड़ कर मुझे जाना है कहाँ, सोचने के लिए एक रात का मौका दे दे, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, छोड़ना। हमारा ज़हन आ गया मैदान में। ज़हन जबरदस्त, गुड।